अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू सीसे सोबिया। तो आज मैं आपके लिए रेमेडी लेके आई हूँ कफ फ्लू और म्यूकस इन थ्रोट जो बलगम हो जाती है गले में। तो इसके लिए आपको क्या करना है, 1 कप गर्म पानी का लेना है। और ये जो गर्म पानी है बेहतर ये है कि आप सॉस पैन में चूल्हे पे कर लें बजाय कि आप माइक्रोवेव में करें। तो इसके अलावा आपको क्या चाहिए, शहद चाहिए। शहद 2 चम्मच शामिल किए मैंने यहाँ पे, 2 टेबल स्पून। आपको अगर मीठा कम पसंद है तो आप 1 टेबल स्पून भी ऐड कर सकते हैं। शहद शामिल करके इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। तो शहद वाले गर्म पानी को सुबह निहारमू आपने पीना है और रात को सोने से पहले पीना है, तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर आराम आएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग, टाटा बाय बाय।